फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, वेदर चेंज हो रहा है। सुबह शाम की सर्दी हो रही है, दिन में धूप हो जाती है, तो इससे लोगों को कफ कोल्ड की समस्या बहुत ज्यादा हो रही है। किसी को स्किन एलर्जी हो रही है, तो किसी को गैस पेट की समस्याएं हो रही है। एकदम से समस्याएं ही हो रही, तो इसके साथ ही जिसको गठियावाद की समस्या है उनको और ज्यादा समस्या बढ़ रही है। तो इसके लिए बहुत ही अच्छी और बहुत इफेक्टिव होम्योपैथी मेडिसिन है डल का मारा। डल का मारा आपको 30 CH पोटेंसी में लेनी है, जिसको आपको सुबह दोपहर शाम रात आपको 2-2 बूंद अपनी डायरेक्ट टंग पे डाल लेना है। इसको आपको रेगुलर रखना है।